भुवनेश्वर दुई ट्रेन मुहांमुही होती। भुवनेश्वर स्टेशन निकट में ट्रेन दुर्घटना घटी। गोटे ट्रक रे दुईटी ट्रेन सामना सामनी होती। मंचस्थ दिगरू आसुवा एक ट्रेन धक्का देथिबा सूचना मिली। कोणार्क एक्सप्रेस सह अन्य एक 4टी एसी कोच नहीं आसुवा ट्रेन झारपड़ा ब्रिज निकट में धक्का होईछि। पुणी रेल विभाग बड़ त्रुटि सामना आसी। भुवनेश्वर झारपड़ा ब्रिज निकट में घटना घटी। ट्रक रे गोटे ट्रेन ठिया होता बेले सामना पटु आसला आउ एक ट्रेन बेग कम थिबारु टळीगला बड़ दुर्घटना। भୟରେ ट्रेन रु ओह्लाई पड़ते यात्री। समस्त यात्री सुरक्षित थिबा जଣାपड़ी। सिग्नाल त्रुटि पाई गोटे ट्रक रे दुई ट्रेन मुहांमुही होता जଣାपड़ी। अन्यपटे अघटन संपर्क में खबर पाई रेल विभाग वरिष्ठ अधिकारी एवं कर्मचारी घटनास्थल पहुंची तदंत आरंभ कर। कोणार्क एक्सप्रेस यात्री को छाड़ी मंचेश्वर डिपो को सफाई पाई जाउथबा बेले सही ट्रक रे पूर्वरु थिबा स्पेरिंग ट्रेन सह धक्का होईछि। फल उभय ट्रेन सामना सामने थिबा लॉक भांगी जाइछि। सकाळ 9:06 समय दुर्घटना होईछि। तेबे ट्रेन रे कोनोसी यात्री नथिले। उभय ट्रेन रो लोको पायलट मध्य सुरक्षित अछंती। रिपोर्ट न्यूज़ एक्सप्रेस।